आता था। उसकी मम्मा रोज कहती थी उसे बाहर जाना नहीं अकेले कभी, पर वो सुनता नहीं था। एक दिन बारिश आई छम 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 छम। बारिश इतनी आई कि कुआं भर गया और मेंढक ने सोचा मैं तो घूमने चला। पूरे कुएं में पानी भर गया था, इसलिए मेंढक मम्मी को बताए बिना घूमने चला। बाहर कूदा तो देखा दुनिया नई नई, एकदम प्यारी और अलग सी सुंदर सी। खूब कूदा वो मेंढक, खूब गाना गाया उसने टर टर। दिन भर घूमता रहा, याद आया नहीं उसे अपना घर। एक छोटा सा मेंढक था, मम्मी को बताए बिना वो घर से चला। वो खूब पानी में खेला कूदा, नालियों में घूमा, फिर जब शाम धीरे धीरे ढलने लगी, जैसे जैसे शाम आई मेंढक को माँ की याद आई। पापा याद आए, घर याद आया, फिर मेंढक रोने लगा। छोटा सा मेंढक रोने लगा, घर कैसे जाऊंगा, मैं तो रास्ता भूल गया। बहुत रोया, मम्मी की भी याद आई, पापा की भी याद आई, मेंढक छोटा सा रोने लगा। थोड़ी देर में उसने देखा कि मम्मी ने आवाज लगाई, मम्मी भागी भागी आई। मेंढक छोटा सा भी भागा और मम्मी को गले लगा लिया। एक छोटा सा मेंढक मम्मी से रोते रोते बोला, मम्मी सॉरी सॉरी मम्मी सॉरी, अब मैं कभी भी बिना बताए कहीं नहीं जाऊंगा। एक छोटा छोटा सा मेंढक था, एक प्यारा सा मेंढक था।